ट्रेन कितनी तेज आ रही है। ओए भाई, ओए इतना गुस्से में आ गया, इसका चेहरे किधर गया। अब लगता है ये कह रहा है कि इसका चेहरा। ओए ये कौन सा पार्ट है। ये एक और ट्रेन आ गई, एक और ट्रेन, ये भी एक आ गई। वाह बेटी अब 3 करना पड़ेगा। कौन सा 2 पीस इसका सही 1 है। गो। चलो देखते हैं। चलो देखते हैं कौन सा ट्रेन का हिस्सा है। ओ ये वाला भी नहीं है, इसको निकाल दो। ओ बॉस आ गया, बॉस ने इसको पीछे कर दिया। ट्रेन अपना चेहरा ना पाट कर बहुत गुस्से में आ गया है। चलो दोबारा देखते हैं अब इसका कौन सा वाला हिस्सा होगा। लेट्स गो। चलो चलो, ये तो ग्रीन कलर का है, ये भी नहीं है, रॉन्ग आंसर। वाह क्रेन आ गई, क्रेन को ले गया उसको। वाह कितनी प्यारी क्रेन थी। 2 रह गए हैं, दोबारा से देखते हैं। भाई तू गुस्से में इतना ना आ, तेरा चेहरा मिल जाएगा। नीचे वाला लगता है चेक करेंगे। नहीं तो ऊपर वाला सेलेक्ट किया। नहीं ये भी नहीं है, ये रॉन्ग है। एक ही रह गया है, इसको लगा के देखते हैं। इतना तेजी से, ओहो यही था। वाह राइट आंसर।